हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों। जैसे कि आप हमारे पास ये देख रहे हो, हमारे पास एक एम्पलीफायर है बस दोस्तों। ये 5200 का एम्पलीफायर दोस्तों। इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, सबसे हटके ना ही दोस्तों इसमें हमिंग आ रही है, ना ही दोस्तों इसमें किसी तरह की इसमें हमारी प्रॉब्लम आई। पर दोस्तों इसमें हमें एक दिक्कत देखने को मिल रही, तो हम दोस्तों वो आपको दिक्कत हम आपको बताते हैं इसमें दिक्कत आ क्या रही है दोस्तों। तो इसकी पहले तो हम आपका इसका साउंड आपको इसका चेक कराएंगे दोस्तों। ये हमने अपना एम्पलीफायर को हमने ऑन कर दिया। अब इसकी आवाज़ हम फुल करेंगे दोस्तों। हम इसमें आप चेक कर सकते हो, इसमें दोस्तों इस तरह का साउंड आ रहा है दोस्तों। इस साउंड को हम किस तरह ठीक कर सकते हैं दोस्तों, आज की वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करें दोस्तों। और हम आपको बताएं इसमें साउंड आ कहाँ से रहा है दोस्तों। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करेंगे, वीडियो को बस हम छोटा ही बनाएंगे दोस्तों। जो दोस्तों आप इसमें पिन पिन का दोस्तों साउंड देख रहे हो, दोस्तों हमारा साउंड दोस्तों कहाँ से आता है, तो दोस्तों मैं आपको वो बता दूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पर जैसे हमारे कार्ड है, कार्ड में हम यहाँ पर ग्राउंड वायर लगा दें दोस्तों। तो आपको दोस्तों कुछ नहीं करना, प्लेट आपके ऐसी प्रॉब्लम है, आपकी जो प्लेट होती है इसमें आपकी कोई फॉल्ट नहीं होता दोस्तों। फॉल्ट होता कहाँ से वो मैं आपको बता दूँ को दोस्तों। जैसे कि हमारी पिन पिन की दोस्तों आवाज़ आती है, वो दोस्तों हमारी एम्पलीफायर में कहीं से बोर्ड से आपको नहीं मिलेगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है दोस्तों, डायरेक्ट ही अपने कार्ड को दोस्तों यहाँ पर आपको चेंज, यहाँ पर दोस्तों आपको जैसे कि हमारे पास ये कार्ड है दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको डायरेक्ट ही अपने कार्ड को दोस्तों एक बार चेंज करके देखना है दोस्तों। ये है मेरा न्यू कार्ड, जैसे आप देख सकते हो दोस्तों। यहाँ पर हम न्यू कार्ड को लगाएंगे दोस्तों। पिन पिन की जो आवाज़ आती है वो दोस्तों हमारी ज़्यादातर न्यू कार्ड के चक्कर में आती है दोस्तों। यहाँ से अपने पूरे हम कार्ड को ही चेंज कर देंगे दोस्तों। हमने अपने कार्ड में न्यू अपना चेंज कर लिया दोस्तों। एक बार को दोस्तों हमको यहाँ पर लगा लेना है इस तरह से। एक बार दोस्तों आपको जी वाला दोस्तों यहाँ लगा लेना है। और दोस्तों आपको एक जो वायर है वो आपको दोस्तों रेड वाली पे लगाना है दोस्तों, रेड वाली पे। दोस्तों हमारी एलईडी का वायर है। अब दोस्तों हमको दोस्तों इसके जो 5 वोल्ट वाले होते हैं दोस्तों, इस वाले को हम दोस्तों यहाँ लगा देंगे। अब दोस्तों हम इसकी ऑडियो को हम दोस्तों चेक करेंगे दोस्तों। जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना न्यू कार्ड को दोस्तों यहाँ पर लगा लिया दोस्तों। इसके हमारा पुराना वाला कार्ड ऐसा होता है, क्योंकि हमारे पुराने कार्ड में दोस्तों आईसी से प्रॉब्लम आती है दोस्तों, झिन्ने या भर भर की आवाज़ दोस्तों। वो हमारी प्रॉब्लम खत्म होगी दोस्तों। अब हम इसे निकाल देंगे दोस्तों। अभी दोस्तों अगर अभी दोस्तों लाइट नहीं है, इन्वर्टर है, देख सकते हो दोस्तों। इंडिकेटर भी हमारा नहीं जल लिया दोस्तों। अब दोस्तों हम इसे ऑन कर दिखाएंगे दोस्तों। हम आपको इसका साउंड चेक करके दिखाऊँगा दोस्तों। ये दोस्तों मैंने फुल कर दिया है दोस्तों। अब मैं आपको इसका स्पीकर का, जैसे हमारे उस समय दोस्तों हमिंग आ रही थी और इस समय दोस्तों वो हमिंग बिल्कुल ही दोस्तों ख़त्म हो गई। आप दोस्तों देख सकते हो दोस्तों, ये हमारा दोस्तों स्पीकर है। अब दोस्तों मैं इसमें अपना पेन ड्राइव लगाऊंगा दोस्तों। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब जो करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तो बाय बाय दोस्तों। और आपके एम्पलीफायर में किसी तरह की दिक्कत हो हमें कमेंट का जरूर बताएं, हम उसका पूरा सोल्यूशन आपको कर देंगे।